لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام على أول العدد السيد الأوحد والنور المجسد العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد مولانا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما على أولهم السيد المطهر والإمام المظفر والشجاع الغضنفر أبي الشبير والشبر قاسم ثوبى وسقر قاتل المرحب والعنتر أمير المؤمنين مولى الموحدين إمام المتقين السيد العارفين يا أسوب الدين أسد الله الغالب غالب على كل غالب مولانا علي بن أبي طالب رحمة الله على أحبابهم ولعنة الله على أعدائهم أما بعد فمن كلام الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين السلام عليكم اللهم صل على نعرہ تکبیر جشن کے انداز میں مل جل کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 باواز بلند صلوات اپنوں میں یوم عید ہے غیروں میں یوم غم بڑی محبت آپ کی اپنوں میں یوم عید ہے غیروں میں یوم غم یہ کیسا عین و غین ہے عید غدیر کا اللہ کا جتنا بھی میں نے کوئی لمبا نہیں پڑھنا میں مشکور ہوں ذاکر مولا کا جنہوں نے مجھے وقت دیا میں خرابی طبیعت کے باوجود آج چوتھے جشن پہ حاضر ہوں احباب کرامی قدر بس اتنا عرض کرتا ہوں خدا کا جتنا بھی شکر ادا کریں شکر کم ہے اور احسان بڑا ہے جس نے ہمیں غداروں میں سے نہیں غدیریوں میں سے قرار دیا ولائے علی کے جام پی پی کر علی علی کرو مستی مزید ہوتی ہے آپ جتنا پڑھائیں گے میں اتنا ہی پڑھ سکتا ہوں وقت میں نے مقرر کیا انتہائی مختصر اس سے آگے نہیں بڑھوں گا تو ولائے آل محمد کے جام پی پی کر علی علی کرو مستی مزید ہوتی ہے یوم مولود کعبہ ہو یا جشن عید غدیر علی کے نام پہ خوشیوں کی عید ہوتی ہے جی ہو سلامت رہو تو بس اس تھوڑے سے وقت میں مجھے محسوس ایسے ہی ہو کہ آپ واقعاً عید منانے آئے بیٹھے ہیں آپ واقعاً خوشی منانے آئے بیٹھے ہیں خالق کریم نے ہمیں الحمدللہ غدیریوں میں سے قرار فرمایا ہے اپنا پسندیدہ دین نصیب فرمایا ہے اللہ اکبر بس تھوڑا سا میرا ساتھ دیں ہم چلتے ہیں اس میدان غدیر کی جانب آپ تو پنکھوں میں بیٹھے ہیں پھر بھی ٹھنڈے ماحول میں بیٹھے ہیں اس میدان کی جانب چلتے ہیں جہاں اوپر سے سورج گرم نیچے سے زمین گرم ادھر رسول اللہ اعلان ولایت میں سرگرم
तवज्जो तो है ना आपकी, ऊपर से सूरज गरम, नीचे से जमीन गरम, रसूल कायनात ऐलान विलायत में सर गरम, अल्लाह अकबर। और गर्मी इतनी थी, तवज्जो, गर्मी इतनी थी, रिवायतें बताती हैं कुछ सहाबा ने अपने पाँव के गिर्द अबाएं लपेटी हुई थी ताकि पाँव जल न जाएं। उस्ताद मोहतरम का जुमला पढ़ूं, पाँव जल जाएं मसला नहीं है, खुदा करे ऐलान सुन के किसी का दिल न जले, किसी का दिल न जले। अल्लाह का पैगाम पहुंचा था, आप जानते हैं, जब मकामे हज से वापस आ रहे थे और बैतुल्लाह से बाहर आए थे, उधर कैसा वो अजीम शान काफिला था जिसकी सरदारी रसूल कायनात कर रहे थे। एक काफिला ऐसे लोगों का था जिनके एहराम वाले कंधों पे तीन फूल लगे हुए थे, तवज्जो, जिनके एहराम वाले शोल्डर पे तीन फूल लगे हुए थे, एक हाजी होने का फूल, एक नमाजी होने का फूल, एक सहाबी होने का फूल, एक काफिला रसूल की महियत में बैतुल्लाह से यहाँ बाहर चल रहा है, उधर से जिब्राइल आयतों का काफिला ला रहे हैं। और पहली पहली आयत है, या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ रसूल वो पैगाम पहुँचा दीजिए जो आप पर आपके रब की जानिब से नाजिल किया गया है, वह لم تفعل فما بلغت رسالتا, और अगर आपने ये काम न किया तो आपने रिसालत का कोई काम न किया। है कोई कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला, है कोई मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पे ईमान रखने वाला जो इस बात को मानता हो, क्या मुमकिन है कि खुदा अपने महबूब अपने पैगंबर के जिम्मे कोई काम लगाए और पैगंबर न करे? ऐसा मुमकिन नहीं है। खुदा अपने पैगंबर पे ये आयत उतार के कयामत तक कुरान पर ईमान रखने वालों को खुदा मुतनब्बेह कर रहा है, तुमने अगर रसूल की सारी बातें मानी और एक ये ऐलान न माना तो तुमने रसूल का कोई फरमान न माना। उधर से रसूल का काफिला, उधर से जिब्राइल आयतों का काफिला लेके उतरे, उधर से रसूलुल्लाह हुक्म खुदा सुन के फौरन सवारी से उतरे, उधर कुछ लोगों के दिल उतरे। तवज्जो है साहिबान ईमानी, अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया सहाबे कराम को, सलमान, बूजर, मिकदाद, कंबर, जल्दी करो, जो आगे बढ़ गए उनको वापस बुलाओ, जो पीछे रह गए उनको यहाँ ले आओ। तवज्जो, जो आगे बढ़ गए उनको वापस बुलाओ, जो पीछे रह गए उनका इंतजार करो। अमीर कायनात मौला फरमाते हैं, हम अहलल बैत वो नुक्ते एतदाल हैं, हर आगे बढ़ने वाले को पीछे हटना पड़ेगा, हर पीछे रहने वाले को आगे बढ़ना पड़ेगा। यानी अगर आखरत की नजात चाहते हो तो अहलल बैत के दामन से तमस्सुक जरूरी है। हुक्म दिया जल्दी करो, मिंबर तैयार करो। सहाबे किराम पूछने लगे, या रसूल अल्लाह आपका मिंबर मदीने में है, हम इस मकाम पे हैं, आप हुक्म दें हम मदीने जाएं मिंबर ले आए या मक्का में जाएं वहां से मिंबर ले आए? तवज्जो, अल्लाह के नबी ने फरमाया, मदीने वाले मिंबर पे तो मैं रोजाना खुतबे देता हूँ, कहीं मामूल का खुतबा समझ के ये लोग मेरे पैगाम को भूल न जाएं। आज ऐसा अजीम और शान मिंबर तैयार होगा, जब तक मिंबर याद रहेगा तब तक ऐलान याद रहेगा। अल्लाह अकबर। और आप जानते हैं अल्लाह के रसूल ने पालानों का मिंबर तैयार करवाया। रसूल की मेहनतें देखिए, रसूल अपनी उम्मत को अली याद कराना चाहते हैं, कितनी मेहनतें फरमा रहे। पालानों का मिंबर तैयार हुआ, सबसे पहले वक्त आजान हुआ, आजान हुई, नमाज जोहर बाजमात अदा की गई। आप घबराए तो नहीं बैठे? पता चला जहां विलायत हो वहीं नमाज होती है, जहां नमाज हो वहीं विलायत होती है। विलायत का बहाना बना के नमाजों से जी न छुड़ा और नमाजों का बहाना बना के विलायत से पीछे न हट। वाह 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 वाह।
खुदा की कसम विलायत उसकी सच्ची है जो नमाजी हो, नमाज उसकी कबूल है जो विलायत अली पे ईमान रखता। अल्लाह के नबी ने नमाज बाजमात पढ़ाई, पालानों के मिंबर पे तशरीफ फरमा हुए, तवज्जो है आपकी, जानते रहिएगा। पालानों के मिंबर पे जलवा अफरोज हुआ, जहरा का बाबा, हसनैन का नाना, सामने तकरीबन 1,25,000 सहाबाए किराम, तवज्जो फरमाइएगा, 1,25,000 तकरीबन 1,25,000 सहाबाए किराम का मजमा है। मेरे नबी ने अजीम शान खुतबा दिया, और कैसा अजीम खुतबा था, फरमा रहे थे अल्लाह का पैगाम लेके खुदा का मलक, खुदा का फरिश्ता आने वाला है, और मैं पैगाम खुदा पे लबैक कह कर बारगाह खुदा में जाने वाला हूँ, बताओ मेरे बाद सकलैन के साथ क्या सलूक करोगे। एक बंदा खड़ा हुआ, उसने पूछा, या रसूल अल्लाह मा हुव सकलैन, वो सकलैन है क्या? अल्लाह के नबी ने फरमाया, किताबी व इतरती अहलल बैत, तवज्जो, फर्म किताब अल्लाह है वही तरती अहलल बैत, वो सकलैन दो ग्राम कदर और वजनी चीज है, अल्लाह की किताब कुरान और दूसरे मेरी इतरत अहलल बैत, फइन्नहुमा लन यफ्तरिका, ये दोनों कभी भी आपस में जुदा ना होंगे, हौज़े कौसर पर भी आएंगे तो कुरान और अहलल बैत साथ साथ होंगे। और मैं नबियों का सरदार ये वादा कर रहा हूँ, जिसने कुरान और अहलल बैत का दामन थाम लिया वो कभी भी गुमराह नहीं होगा, ऐसे लोगों में से ना होना। मैं पैगाम गदीर दे रहा हूँ जो मेरे रसूल ने जारी फरमाया, ऐसे लोगों में से ना हो जाना जो कुरान को ले लें अहलल बैत को भूल जाएं, और ऐसे लोगों में से ना होना जो अहलल बैत का दामन पकड़े कुरान को भूल जाएं। अरे अहलल बैत को समझना हो तो कुरान से पूछो, कुरान की अजमत का पता करना हो अहलल बैत से पूछो। मेरे नबी ने तमाम लोगों से पूछना शुरू किया, मुझे बताओ, मैं तो जाने वाला हूँ बारगाह रब में, क्या मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह पहुंचाया? कहने लगे, बेशक पहुंचाया। मेरे नबी ने पूछा, क्या मैंने मोहम्मद और रसूलुल्लाह पहुंचाया? मैं खुलासा अर्ज कर रहा हूँ, क्या मैंने नमाज पहुंचाई? क्या मैंने रोजा पहुंचाया? मैंने आधा पढ़ लिया, आधा और पढ़ना है, तवज्जो फरमाइए। मेरे ख्याल में आप थोड़ी देर के लिए इमाम बारगाह, इस इमाम बारगाह से और शिया म्यानी से बाहर चले मेरे साथ, बजाय इसके कि आप सारा दिन यहाँ बैठे रहे और थक गए, मेरे साथ गदीर क्यों नहीं चलते आप? जिस बंदे को नींद आई है, जो बंदा बहुत थका हुआ है वो यही रह जाए, और जो बंदा अपने ईमान को ताजा करना चाहता है वो मेरे साथ गदीर चले। कौन कौन चलेगा? सना शायद नहीं बनी, गदीर आली परवाज उची ते नारे झिका, तो फिर अपने आप को मकामे गदीर पे हाजिर समझो, और ये समझो कि अगर हमारे सामने रसूल हमसे सवाल पूछते तो हमारा जवाब मुस्बत होता या मनफी होता। रसूल पूछते, क्या मैंने नमाज पहुंचाई? तो हमारा जवाब क्या होता? जिसका जवाब मुस्बत हो, जिसका जवाब यस हो, वो जवाब में कहेगा या अली। ठीक है ना? आपको जुमला इंशाल्लाह पसंद आएगा। तो अल्लाह के अपने आप को मकामे गदीर में हाजिर समझो, उधर रसूल पूछ रहे हैं, क्या मैंने नमाज पहुंचाई? सारे बोलो, क्या मैंने नमाज पहुंचाई? क्या मैंने रोजा पहुंचाया? क्या मैंने हज पहुंचाई? क्या मैंने ज़कात पहुंचाई? क्या मैंने पैगाम तौहीद पहुंचाया? मेरे नबी एक एक अम्र पे उन लोगों से गवाही देते रहे, जब वो कहते पहुंचा दिया, मेरे नबी आसमान को देखते और फरमाते, मेरे अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह अकबर, मेरे अल्लाह गवाह रहना, तूने मेरे जिम्मे ड्यूटी लगाई थी, मैंने ड्यूटी अदा कर दी, इन्होंने इकरार कर लिया। अहबाबे गिरामी कद्र, अब मेरे नबी ने एक जुमला पूछा अपने सामने बैठे हुए अजीम शान मजमे से, फरमाया, अलस्तु औला बिकुम मिन अनफुसिकुम, तवज्जो, पहले पूछा, मेरी बात सारे सुन रहे हो?
मेरी बात समझ रहे हो? सब तक आवाज पहुंच रही है। जब सारे आमादा हो गए, अब मेरे रसूल ने पूछा, क्या मैं तुम पर तुमसे ज्यादा हक के हकूमत रखता हूं या नहीं? अब यहां अपने ईमान का जायजा लेते हैं, एक मिनट के लिए रुक जाते हैं। क्या हम पर हमारा हक ज्यादा है या हमारे रसूल का हक ज्यादा है? यानी हमारा हक ज्यादा या हमारे रसूल का हक हमसे भी ज्यादा? तवज्जो। दुनिया आज लफ्ज मौला में झगड़ा कर रही है कि मौला का माना क्या। मुझे फरमाइए, मैं अगर आऊं यहां जल्दी से ऐसी तकरीर करूं, ऐसी जुबान बोलूं कि जो आप में से किसी को समझ ना आए और मैं वापस चला जाऊं, आप मुझे समझदार कहेंगे? रसूल इस्लाम जैसा हकीम और दाना कोई नहीं। रसूल ने ऐसी तकरीर नहीं की जो किसी को समझ ना आई हो, बल्कि दानाई ये पैगंबर ये है, पहले मौला का माना समझाया, फिर मौला का ऐलान किया। फिर सुनो और समझो और अपने ईमान को भी ताजा करो। सारा दिन अगरचे गदीर सुनते रहे हो, लेकिन इंशाल्लाह मेरा साथ दोगे तो जश्न हो जाएगा। अलस्तु औला बिकुम मिन अनफुसिकुम, क्या मैं तुम पर तुमसे ज्यादा हक के हकूमत, हक के तसर्रुफ रखता हूं या नहीं? अगर हमसे सवाल पूछा जाए तो हमारा जवाब क्या होगा कि बेशक आपका हक औला है, जिसका हक औला हो। औला यानी अव्वल से भी पहले, यानी मुझसे पहले आपका हक, मुझसे ज्यादा आपका हक। जिसका हक औला हो वही मौला होता है। जब मेरे मौला नबी करीम ने सबसे वादा ले लिया, अब रिवायत कहती है पालानों का मिंबर गदीर खुम का मैदान, नबी के हाथ में अली का हाथ, एक हाथ ने एक हाथ को इतना पसंद किया जितना खुदा ने चाहा था उतना बुलंद किया। अल्लाह अकबर। और मल रहे थे गदीर में कुछ बदनसीब हाथ, मौला का हाथ देख के मौला के हाथ में। जरा ईमान की निगाह से ये मंजर तो देखो। बेशक सुबह से जश्न शुरू है और रात गए तक आप अली अली कर रहे हैं, लेकिन जानिए कि अली अली करने वाला थकता नहीं है। अली अली करने से जज्बे जवान होते हैं। तो जाग के सुनना मेरा ये जुमला, अली अली का हाथ नबी के हाथ में है, अखी का हाथ अखी के हाथ में है। ये कौन है और किसका हाथ पकड़ा है? अमीरुल मोमिनीन का हाथ, बाबुल इल्म का हाथ, ताज औलिया का हाथ, साबित गदम का हाथ, जाहिद फी सबीलिल्लाह का हाथ, हल्लाल मुश्किलात का हाथ, खावर दो जहां का हाथ, दिलावर अकबर का हाथ, जाकिर अकबर का हाथ, रहबर मुअज्जम का हाथ, साकी कौसर का हाथ, साकी कौसर का हाथ, शाफी महशर का हाथ, सिद्दीक अकबर का हाथ, जामिन रोजे जजा का हाथ, ताहिर अतहर का हाथ। इस तरह जो शबनी पढ़ा जाता, इस तरह जो शबनी सुना जाता। बल्कि अगर हक है, मैं मौला के हक लकब गिरवा रहा हूँ, मैं लकब लेता जाता हूँ, आप जवाब में दो बार कहेंगे अली मौला अली मौला, तो वह थकेंगे तो नहीं? यानी किसका हाथ? अमीरुल मोमिनीन थके नहीं, जब जवान होके अमीरुल मोमिनीन, बाबुल इल्म, ताजे औलिया, उच्चा बोलो साबित कदम, जाहिद फी सबीलिल्लाह, हल्लाल मुश्किलात, खावर दो जहां, दिलावर अकबर, जाकिर अकबर, रहबर मुअज्जम, उच्चा बोल दिल खोल के बोल, रहबर मुअज्जम, साकी कौसर, शाफी महशर, सिद्दीक अकबर, जामिन रोजे जजा। इस तरह पढ़े जाते हैं जश्न, ऊंचा बोल, जामिन रोजे जजा, ताहिर अतहर, जाहिर अजहर, अल ऐन से अली ऐनुल्लाह, गालिब अला कुल गालिब, फारूक आजम, कसीमुन्नारे
पकड़ा, फिजा में बुलंद किया, इतना बुलंद किया कि नबी छुपने लगे, अली जाहिर होने लगे। यानी नबी ने प्रैक्टिकल करके बता दिया, जब आफताबे नबूवत तुम्हारी निगाहों से पोशीदा हो रहा होगा, आफताबे विलायत और इमामत तलू कर रहा। और फिर मेरे नबी ने अली मौला वो अजीम शान ऐलान किया, जिस ऐलान पे सारी जिंदगी हम फख्र करें, फख्र कम है और ये एजाज बड़ा है कि हमने आज खुद किसी को मौला नहीं बनाया। तवज्जो है, हमने किसी छप्पर तले इकट्ठे होके अपना सरदार खुद मुंतखब नहीं किया, खुदा ने हुक्म दिया। तवज्जो, नबी ने ऐलान किया, मेरे नबी ने अली का बाजू जो पकड़ा, फिजा में बुलंद जो किया, छक्के दने में बैठे। बस आखिरी जुमला और टीम का जुमला, मेरे भाइयों, फिजा में बुलंद करके हाजियों, नमाजियों और सहाबियों के थ्री स्टार मजमे के सामने कायनात के रसूल ने पंच तने ऐलान करते हुए फरमाया, अल्लाह मौलाया, अल्लाह मेरा मौला, व अना मौलल मोमिनीन, मैं मोमिनीन का मौला, फमन कुंत मौला फहाजा अली अलमौला। याद रखना, जिस जिस का मैं मौला, उसका अरे जुबान के साथ दिल बोला, जुबान के साथ दिल बोला। अब जिस जिस का नबी मौला, उसका वक्त तमाम हुआ चाहता है। आखिरी जुमला अर्ज कर रहा हूँ, मजमे की तीन किस्में होती हैं। शिया मियानी का मजमा तो वैसे ही नंबर वन मजमा है। तवज्जो, अगरचे हमें कभी कभी हाजिरी की सआदत होती है, तो अहबाब ग्रामी में ये अर्ज करूँ, एक किस्म होती है शिया मियानी वाली, यानी मुकर्रर ने अगला जुमला नहीं बोला, बस तीन मिनट में मैं छोड़ रहा हूँ, मुकर्रर ने अगला जुमला नहीं बोला, पहले जुमले में मौजूद इशारे को समझ के मजमा पहुंच गया कि इसके बाद कहने वाला क्या है। दूसरी आम सी किस्म कि उधर ऐलान होता है, बात होती है, मजमा बात समझ जाता है। और तीसरे माशाल्लाह ऐसे ढूंढ होते हैं जिन्हें ना इशारा समझ आता है ना ऐलान समझ आता है, उनके सामने जब तक पकड़ के कोई चीज सामने न कर दी जाए उनको बात समझ नहीं आती। मेरे रसूल जानते थे कि मजमे की ऐसी ऐसी किस्में होती हैं, इसी वजह से मेरे रसूल ने इशारा भी किया, ऐलान भी किया और बाजू पकड़ के भी दिखला दिया। जो गोया काशिफ ज़हूर नकवी को कहने दो, इशारा किया तो पहला गिरोह समझा, ऐलान किया तो दूसरा गिरोह समझा, और बाजू पकड़ के दिखाया तो तीनों को बात समझ आ गई। तभी तो बख़िल बख़िल लकयबना अभी तालिब की सदाएं बुलंद हो रही थी, अल्लाह अकबर। और मेरे नबी फरमा रहे थे, अल्लाहुम्मा वाले मन वाला, वाद मन आदा, वंसुर मन नसरा, वख्ज़ुल मन खज़ला, अल्लाहुम्मा अदरिल हक़ है सुदार अली। ऐ मेरे अल्लाह, तू उससे मोहब्बत कर जो अली से मोहब्बत करे, तू उसका दुश्मन हो जा जो अली का दुश्मन हो जाए। मेरे अल्लाह, तू उसकी मदद कर जो अली की मदद करे। मेरे अल्लाह, हमने तो सारी जिंदगी या अली मदद कहा सुना, हमारा अकीदा तो या अली मदद पे है, हम तो अली से मदद मांगते हैं, हम अली की मदद कैसे करें। फरमाया, हकीकी मानों में मौला मानो, यही मदद है अली की। मौला माना हाकिम, मौला का माना यानी तुम्हारी जान पर, तुम्हारी औलाद पर, तुम्हारे माल पर तुम्हारा उतना हक नहीं जितना अली का है। हर बंदा यौम ईद गदीर अपना मुहासबा खुद कर ले, मेरी जान पर मेरी बात ज्यादा चलती है या अली का हुक्म ज्यादा चलता है।
मेरी औलाद पर, मेरे माल पर, मेरे दिल की ख्वाहिश चलती है या अली का हुक्म चलता है? अगर अली का हुक्म चलता है तो मैं मौलाई हूँ। तवज्जो है। और आज गदीर के रोज यही पैगाम लेके जाओ, अपने माल पर, अपनी औलाद पर, अपनी जान पर अपना उतना हक न जता जितनी हकूमत अली की होनी चाहिए। हुक्म अली का चले तो तू मौलाई है। यही दुआ किया करके, खुदाया तेरा शुक्र, तूने अली जैसा रहबर बख्शा, अली जैसा इमाम बख्शा। आखिरी जुमले में अर्ज कर रहा हूँ, मेरे अल्लाह बस ये अब ये इनायत भी हम पे कर देना कि हम मरे तो अली का दामन हो, हम उठे तो अली का दामन हो, और हमें हमारी जुबानों पर और हमारी नस्लों की जुबानों पर वही जुमला हो, हमेशा वही जुमला, मरते वक्त भी वही जुमला, माशर में उठते वक्त भी वही जुमला, जो हमारे बुजुर्ग हमें सिखा के गए। हुब्बे अली रहमतुल्लाह, बुग्ज़े अली लानतुल्लाह। जिस दिल में शाखे उल्फत हैदर खिली नहीं, उस दिल को कभी भी सखू की दौलत मिली नहीं। और हमें तो जिंदगी ने यही दर्स है दिया, उस जिंदगी पे लानत जिसमें अली नहीं।